हम छोटे बच्चे को फीड करा रहे हैं। एक्चुअली बात ये है कि बड़ा बच्चा हमेशा झगड़ा करके, लड़ाई करके या फिर दबदबा बनाकर ज़्यादा खा लेता है और छोटे बच्चे को खाने को कम मिलता है। तो हमने सोचा चलो इसके जो गले पर थैली होती है वहाँ खाना कम था, हमने देखा, हम कहे चलो हैंड फीड कराते हैं और हाथ से कुछ खिला दें थोड़ा सा। आप देख सकते हैं छोटे बच्चे अपने आप नहीं खा पाते हैं, तो इनको इनके गले में या इनके मुंह में हम दाना डालेंगे तब वहाँ से अपने आप खा लेंगे। तो देख सकते हैं भूखा है बंदा और खाने की कोशिश कर रहा है बट खा नहीं पा रहा है क्योंकि छोटा है ना। चैनल पर जाकर लॉन्ग वीडियो देख सकते हैं, ऑफ कोर्स उसमें आपको मज़ा आएगा। और कमेंट बॉक्स में अपना ओपिनियन दीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए डेली अपडेट्स के लिए।